أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن بطش ربك لشديد صدق الله العظيم غوث أعظم بمني بيسر سما مددي قبل دين مددي كعبه إيمان مددي انتظار کرم تست منی دیلی را اے خدا جو وہ خدا دین و خدا دا مددے بدیردہ بے بلا افتادہ کشتی ضعیفان و مشکستہ را تو کشتی محق کی خاجے عثمان حارون مدد کن یا غرین الدین چشتی ممبر پر جلوگر سبیل احترام سبیل احتشام صفحہ علماء کرام عرش مقام سادات کرام حاضرین محفل پردہ نشین ماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کی مرکز عقیدت انیس بے قصاں چارہ ساز درد مندہ ہم غریبوں کے ہم غمگسار ہم فقیروں کی ضرورت شہر یار کرم تاجدار کرم نو بمار شفاعت شب اسرا کے دولا نوشے بزم جنت سبل مولائے کل ختم رسول خسرو خوبا سیاد نامتا وجن کل فتا در اللہ مکنون سر اللہ مخزون عالم ما کانا وما یکون آبو کے لئے انبیاء جانو دل اسفیا مطلع ہر سعادت مقطع ہر سیادت خلاصہ کائنات فخر موجودات حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواح ناقدہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ میں بے کس پناہ ہیں جس طریقے سے پڑھاؤں بلند آواز سے میرے ساتھ مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سب مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم وہ صبح لالہ زار پھرتے ہیں وہ صبح لالہ زار پھرتے ہیں تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدل یوں ہی خار پھرتے ہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں پھول کیا دیکھو میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں لاکھوں قدسی ہے تارے خدمت پر لاکھوں گرتے مزار پھرتے ہیں چاند ہے چاند کیا نظر آئے کیوں عدو گرتے غار پھرتے ہیں رکھیے جیسے ہیں خانہ ذات ہیں ہم مول کے عیب دار پھرتے ہیں آکل عیش تو کیے ہم نے آج وہ بے قرار پھرتے ہیں ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں پانچ جاتے ہیں چار پھرتے ہیں اور کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا تجھ سے پھرتے ہزار پھرتے ہیں آج کی یہ محفل عرس مبارکہ کے موقع پر الحمدللہ محمود نگر کے اندر انعقاد پذیر ہے بڑی خوبصورت محفل آپ نے مجھ سے بہت بہتر شعرائے کرام دانشوران قوم ملت اور خطبہ اعظم کو سماعت کیا اور بالخصوص برادر معظم حضرت علامہ سید نور میاں صاحب کا ایک بڑا خوبصورت حسین و جمیل خطاب آپ نے حوصل و تسلیم میں ڈوبا ہوا سماعت کرنے کا شرف حاصل کیا اللہ پاک سب کی خدمات کو قبول فرمائے آمین اب نصف رات گزر چکی ہے اور یہ وقت خطاب کا نہیں
बल्कि दुआ का वक्त है। ऐसे वक्त में आपकी मोहब्बतों को मैं सलाम करता हूँ कि आधी रात गुजरने के बाद भी आप ऐसे जज्बे के साथ बैठे हैं, ऐसा लगता है कि जैसे अभी महफिल शुरू हुई है। आप लोगों की मोहब्बत है महमूद नगर वालों और गुप्त नवाज से आने वालों, बहुत दिन तक हम इस महफिल को इंशाल्लाह याद रखेंगे। लेकिन बहुत देर से आप बैठे हैं, मुझे इसका ख्याल है मैं बहुत जल्दी अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करूंगा, आपको देर तक इम्तिहान में नहीं रखूंगा। अगर कौम के मुशक्कत में पढ़ने का अंदेशा हो तो हमारे नबी ने नमाज को मुख्तसर करने का हुक्म दिया, तो जब कौम का ख्याल करते हुए नमाज मुख्तसर की जा सकती है तो खिताब भी मुख्तसर किया जा सकता है। मैं सिर्फ तीन बातें आपकी खिदमत में पेश करूंगा, अगर आप तवज्जो से सुनेंगे तो तीन बातों ही में मेरी गुफ्तगू इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगी। तीन बातें आपकी खिदमत में उर्स मुबारक के मौके पर पेश करना है और इंशाल्लाह ताला हम आपसे इजाजत चाहेंगे। मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत की है मेरा अल्लाह उसके मुताबिक मुझे हक कहेंगे और आप सबको हक सुनकर उस पर अमल करने और उसे आम करने की तौफीक अता फरमाए। तीन लोग दुनिया में ऐसे हैं जिनको अल्लाह ने जंग का चैलेंज किया है, और तवज्जो से सुनना और बहुत गौर से सुनना, माए और बहने मौजूद हैं उनकी भी तवज्जो चाहता हूँ। तीन लोग ऐसे हैं जिनको अल्लाह ने जंग का चैलेंज किया है, और भी अलग मजमून के साथ रिवायतें हैं, लेकिन जिस रिवायत की तरफ मैं ले जाना चाहता हूँ उसमें तीन लोगों का तस्किरा है। अल्लाह ने जंग का चैलेंज किया है, अल्लाह ने जंग का चैलेंज किया है, अल्लाह पर अब गौर फरमाए कि वो तीन लोग कौन है जिनसे अल्लाह जंग का चैलेंज कर रहा है, जिनको अल्लाह जंग का चैलेंज फरमा रहा है। यानी अल्लाह कहता है मेरी उनसे जंग है जो ऐसा ऐसा करते हैं। अब उन तीन लोगों का तस्किरा करने से पहले थोड़ा सा अल्लाह के जंग करने के हवाले से मैं आपकी खिदमत में कुछ बात रख रहा हूँ। आप मुझे बताए मेरे भाइयों, अगर बनने के किसी कॉर्पोरेटर से अपना झगड़ा हो जाए तो हम उससे जीतने की ताकत और हैसियत नहीं रखते। अगर एमएलए और एमपी से कोई टकरा जाए तो बताओ क्या कोई इंसान उससे जीत सकेगा, क्या कोई इंसान उसका मुकाबला कर सकेगा? और अगर वक्त के बादशाह से किसी का टकराव हो जाए तो क्या अल्लाह अकबर वो इंसान जो है उस बादशाह का मुकाबला कर सकेगा? याद रखें दुनिया में लड़ने के तरीके होते हैं और दुनिया में लड़ने का तरीका ये है कि इंसान अपने से कमजोर से टकराता है, अपने से ताकतवर से कभी नहीं टकराता। इसलिए कि जब कोई ताकतवर से टकराता है तो पाश पाश हो जाता है। ताकतवर से टकराने का तरीका ये है, मिसाल के तौर पर अगर एक इंसान अपना सर जो है अगर कांच से टकराएगा तो कांच टूट जाएगा, लेकिन एक इंसान अगर अपना सर घोड़े से टकराएगा, एक इंसान अपना सर पत्थर से टकराएगा तो बोलो उसके सर का आलम क्या होगा? अल्लाह को अकबर कमजोरों से टकराया जाता है, ताकतवर से टकराया नहीं जाता। और अल्लाह को अकबर मेरा अल्लाह फरमा रहा है कि मैं जंग का ऐलान करता हूँ, तीन लोगों के साथ मेरा जंग का ऐलान है। अल्लाह करे उन तीनों में हक का हो, मेरे आका ने सलात व तस्बीह के प्यारे की बात हो। और अगर कोई अल्लाह का जंग का चैलेंज सुनने के बाद उस गलती पर कायम रहे उसका अंजाम क्या होगा? सुनो मेरे अल्लाह से बढ़ करके आपा वाला कोई नहीं हो सकता। इसलिए कि अल्लाह की ताकत क्या है, अल्लाह की ताकत का अंदाजा करो, मेरी कौम के जलालो अल्लाह की ताकत क्या है? अल्लाह की ताकत ये है कि मेरा अल्लाह फिरौन को दरिया में गर्क कर देता है, मेरा अल्लाह नमरूद को नंगे मच्छर से हलाक कर देता है, मेरा अल्लाह को अकबर फारूक को जमीन के अंदर उसके खजाने के साथ फंसा देता है। मेरे अल्लाह की शान ये है कि अल्लाह को अकबर खुद साफ
जन्नत बनाने वाला अल्लाह को पर जन्नत बनाता है वो शताब नाम का इंसान, और जन्नत बनाने के बाद अपनी खुद साकर जन्नत बनाता है। जानते हैं अगर जिनको पता है उनको पता है, जिनको नहीं मालूम है मेरे वो नौजवान गौर से सुने। जब पैगंबर से सुना कि अल्लाह जन्नत में दाखिल करेगा, वो शताब जैसे बदबख्त ने कहा मुझे अल्लाह की जन्नत में नहीं जाना, मैं अपनी जन्नत खुद बनाऊंगा। सोने की ईंटों की उसने जन्नत बनाई और जमीन के ऊपर उसने सुना था कि जन्नत के अंदर मोती बिखरे हुए हैं, जवाहरात बिखरे हुए हैं, हीरे बिखरे हुए हैं। कहां जन्नत के हीरे जवाहरात, कहां दुनिया के हीरे जवाहरात। लेकिन बारह उसने मुकाबला करने की कोशिश की और खुद की जन्नत उसने बनवाई। बरसों बीत गए, बरसों के बाद जब उसको ये खबर मिली कि मेरी जन्नत तैयार हो चुकी, तो अपने नाव लश्कर के साथ जब अपनी खुद की बनाई हुई जन्नत में उसकी सवारी के दो कदम पहुंचे, मेरी कौम के जवानों तवज्जो से सुनना और इन जुमलों को आखिर तक याद रखना। अल्लाह हू अकबर, मेरे अल्लाह की ताकत क्या है, मेरे अल्लाह की कुव्वत क्या है। खुद साथ उसकी बनाई हुई जन्नत में जब सवारी के दो कदम जाते हैं, वो अल्लाह इज़राइल को हुक्म देता है हजरत मलकुल मौत को इसकी बू इससे पहले निकाल दी जाए कि इसकी सवारी के पिछले दो पैर भी जन्नत में चले जाए। इससे पहले कि इसकी सवारी के पिछले दो पैर जन्नत में जाए, उससे पहले इसकी रूह निकाल दी जाए। और उसकी रूह निकाल दी गई, वो खुद की जन्नत में भी दाखिल ना हो सका। और लोगों को बता दिया गया दौलत के नशे में कमर करने वालों, वो कादिर है, वो कदीर है, वो मुकद्दर है, वो सुपर है, वो कुद्दूस है, वो हई है, वो कयूम है, वो सत्तार है, वो गफ्फार है, वो पहाड़ बनाता है, वो कुल कहकर बनाता है, वो पहाड़ बनाता है, वो कुल कहकर बनाता है।